हेलो दोस्तों हम आज आप लोगों को एक वीडियो दिखाएंगे। मैंने पूरे YouTube में सर्च मारा एक कीबोर्ड के बारे में जानने के लिए और कीबोर्ड अनबॉक्सिंग देखने के लिए, लेकिन दोस्तों इस कीबोर्ड का कोई YouTube पर कोई वीडियो नहीं है। तो हम ऐसे सोचते हैं अगर YouTube पर कोई वीडियो नहीं तो हम भी एक वीडियो देंगे जो मेरा दर्शक है, व्यूअर है, आप लोगों को सहायता हो जाएगा इस किस्म के फीचर बारे में जानने के लिए दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, आज अमेजन से एक प्यारा सा चमचमाता हो कीबोर्ड मंगाए ऑर्डर किया है। उस कीबोर्ड को आप लोगों को मैं अनबॉक्सिंग करके भी दिखाएंगे। देखिए दोस्तों, इसके अंदर कितना प्यारा सा कीबोर्ड है दोस्तों। तो देखिए प्यारा सा कितना अंदर से कीबोर्ड है। देखिए दोस्तों कितना प्यारा सा अच्छा कीबोर्ड है दोस्तों, हम आपको दिखाएंगे। देखिए दोस्तों एक कीबोर्ड, हम इसी कीबोर्ड को अनबॉक्सिंग करके हम आपको दिखाएंगे दोस्तों। चलिए दोस्तों इसी को अनबॉक्सिंग करते हैं। और इस जो बॉक्स है ना, इसका बॉक्स को बस में कुछ नहीं है, बॉक्स को हटाते हैं दोस्तों, करके दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों ये कीबोर्ड दोस्तों प्यारा सा कीबोर्ड है दोस्तों। देखिए कौन सा ब्रांड है, इस ब्रांड में नाम लिखा है। देखिए कौन सा ब्रांड है, एमकिड ब्रांड का ये डिजिटल लाइव रेड फिलेंट देखिए कीबोर्ड है। इस कीबोर्ड का नाम देखिए। और ये देखिए इस कीबोर्ड में व्हाइट लिखा है, व्हाइट कलर बैकलाइट, लेकिन इसमें व्हाइट ही चलता है, कलर नहीं चलता है दोस्तों। देखिए दोस्तों इसमें एलईडी इंडिकेटर है, ये भी मेंशन किया है लोगों ने। और यह पे लिखता है 12 क्विक एक्सेस मल्टीमीडिया की है। इसमें की में क्विक एक्सेस की है, मतलब जो दबाओगे अब ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। क्विक एक्सेस उसी को कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, ये देखिए ये कीबोर्ड प्यारा सा कीबोर्ड देखिए दोस्तों एक कीबोर्ड। दोस्तों अगर आप लोग एक प्यारा सा कीबोर्ड आप लोग लेना चाहते हो तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और मेरा वीडियो को शेयर करिए। और कमेंट बॉक्स में जाके प्यारा सा एक कमेंट कर दिए दोस्तों। मैंने पूरे YouTube में सर्च मारा इस कीबोर्ड के बारे में जानने के लिए, लेकिन दोस्तों कोई इस कीबोर्ड का कोई वीडियो नहीं है दोस्तों। इसलिए मैं सोच रहा हूँ जब मैं ही सर्च कर रहा हूँ तो मेरा दर्शक कितना ही सर्च कर रहा है इस कीबोर्ड के बारे में जानने के लिए, लेकिन दोस्तों कोई वीडियो नहीं मिला। इसलिए मैंने आप लोगों के लिए ये कीबोर्ड मैंने ऑर्डर कर दिया दोस्तों। ये कीबोर्ड आप लोगों के लिए मैंने ऑर्डर कर दिया है दोस्तों। तो दोस्तों इस कीबोर्ड का फीचर पहले आपको तो फ्रंट साइड मैंने दिखा दिया कहाँ पे क्या है। चलिए दोस्तों आपको इस कीबोर्ड का बैक साइड का भी आपको दिखाते हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों इसकी दिखाते हैं। देखिए दोस्तों इसमें कितना सुंदर कीबोर्ड है। ये तो सॉफ्ट की है, की जब दबाओगे ना अगर मज़ा आ जाएगा। इतना प्यारा सॉफ्ट की है दोस्तों। आप लोगों के लिए मैंने ये कीबोर्ड ऑर्डर किया है दोस्तों। देखिए दोस्तों इसमें क्या क्या है आप लोग अच्छी तरह से मैं दिखा दे रहा हूँ। देखिए ये कीबोर्ड है दोस्तों, ये कीबोर्ड है और इसमें कुछ लिखा है। देखिए वायर्ड कीबोर्ड है, लिखा है मल्टीमीडिया वायर्ड USB कीबोर्ड, ये लिखा है दोस्तों। देखिए दोस्तों इसमें क्या क्या होगा, देखिए आप अल्ट्रा ये पे लिखा है दोस्तों। देखिए आप लोग क्या क्या होगा, प्लास्टिक एश्योर्ड प्लास्टिक इजिबिलिटी कीबोर्ड ड्यूरेबिलिटी एंड इजिबिलिटी आर एश्योर्ड बाई एड्स ABS प्लास्टिक वेल्ड की बॉडी। इसमें एक कीबोर्ड का प्लास्टिक बॉडी है, तो सब जानता है कीबोर्ड का प्लास्टिक बॉडी है, तो क्या जानने की क्या जरूरत है। ये देखिए दोस्तों इसमें क्या क्या फीचर है। देखिए उसको कैसे आप ऑन ऑफ कर सकते हैं, कैसे क्या कर सकते हैं, ये पूरा A to Z यहाँ पे लिखा है दोस्तों। आप लोग देखिए यहाँ पे लिखा है 3 LED इंडिकेटर है। इस कीबोर्ड में 3 LED इंडिकेटर है दोस्तों। देखिए इस कीबोर्ड से आप कैलकुलेटर भी ऑन कर सकते हैं। एक की दबाओगे ऑटोमेटिक कैलकुलेटर भी ऑन हो जाएगा दोस्तों इस कीबोर्ड से। देखिए दोस्तों ये कीबोर्ड इसमें व्हाइट कलर मिलेगा। जब आप कीबोर्ड कंप्यूटर में घुसाओगे इसमें व्हाइट की जलेगा दोस्तों। देखिए दोस्तों इस कीबोर्ड का कितना प्यारा सा डिजाइन है। देखिए दोस्तों आप देखिए दोस्तों इस कीबोर्ड को मैंने आप लोगों को दिखा रहा हूँ दोस्तों। देखिए कौन सा की का क्या काम है। आप देखिए यहाँ पे अच्छी तरह से वो लोग मेंशन करके दिया है दोस्तों। देखिए कौन सा ब्रांड है, ब्रांड देखिए एमकिड ब्रांड का एक कीबोर्ड है। देखिए दोस्तों इस कीबोर्ड का आप चला सकते हैं, कौन सा डिवाइस चला सकते हो, विंडोज भी चला सकते हो, मैक भी चला सकते हो, लाइनक्स में भी आप लोग इस कीबोर्ड को
चला सकते हो दोस्तों। जब और इस कीबोर्ड का दोस्तों जब लगाओगे कंप्यूटर में कोई सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने का कोई ज़रूरत नहीं है दोस्तों। आप लोग देखिए ये दोस्तों, ये की जब दबाओगे ना आप ये की दबाओगे ना बैकलाइट कंट्रोल कर सकते हैं। इसकी दबाओगे तो आप लोग इसकी जब दबाओगे तो ऑटोमेटिक आपका की जो इसमें की है ना, इसमें की है पूरा बंद हो जाएगा। फिर दबाओगे ऑटोमेटिक पूरा की फिर जलने लगेगा दोस्तों, बैठ हो जाएगा, जलने लगेगा दोस्तों। यही है दोस्तों इस कीबोर्ड का। दोस्तों मैंने कितने पे लिया है ये भी देखिए दोस्तों। इस कीबोर्ड का आपको 1 ईयर 1 साल का आपको वारंटी मिलेगा दोस्तों। देखिए 1 ईयर आपको वारंटी मिलेगा दोस्तों। ये कीबोर्ड को मैंने लिया है, देखिए कितना पहले का है, इसमें 1399 लिखा है, लेकिन मैंने इसको 750 रुपये में मैंने इस कीबोर्ड को लिया है दोस्तों। देखिए 750 रुपये में मैंने ओनली इस कीबोर्ड को लिया है दोस्तों। तो चलो दोस्तों इस कीबोर्ड को तो आपको मेन जो हाईलाइट है आपको दिखा दिया, जो पूरा जो हाईलाइट है इसमें आपको पूरा मैंने दिखा दिया। अंदर इसमें जो बॉक्स का अंदर क्या क्या है वो भी आपको हम इस वीडियो में दिखाने की कोशिश कर रहे हैं दोस्तों। आप लोग देखते रहिए। चलिए दोस्तों बॉक्स से हम पैकेजिंग को बाहर करते हैं, अंदर करते हैं, आपको दिखाते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों इसमें कितना सुंदर एक यूजर गाइड दिया है दोस्तों, यूजर मैनुअल दिया है। इस यूजर मैनुअल पढ़ के आप लोग कीबोर्ड को कंट्रोल भी कर सकते हैं, कैसे क्या करना है उनमें पूरा A to Z लिखा है दोस्तों। देखिए आप लोगों को यूजर मैनुअल को पढ़ के भी आपको मैं दिखा रहा हूँ दोस्तों। देखिए दोस्तों कौन सा की का क्या काम है, इस की का दबाओगे तो आपको कीबोर्ड ऑटोमेटिक ऑन होगा ऑफ होगा दोस्तों। और इस कीबोर्ड का एक प्यारा सा फीचर है दोस्तों, आप लोग देख के दंग हो जाओगे। इस कीबोर्ड का प्यारा सा फीचर है, देखिए कौन सा इंडिकेटर का क्या काम है यहाँ पे दिखाएगा दोस्तों। आप लोग देखिए इस कीबोर्ड को कहाँ पर क्या करना है, ये पूरा A to Z दोस्तों यहाँ पे लिखा है दोस्तों। दोस्तों मेरे पास ट्राइपॉड नहीं है, मैं हाथ पे पकड़ के मोबाइल से वीडियो बना रहा हूँ दोस्तों, आप लोगों को मैं दिखाने के लिए दिखा रहा हूँ दोस्तों। थोड़ा झिलमिला रहा है दोस्तों, क्या करेंगे आप देखिए। इस कीबोर्ड को आप ब्राइट कंट्रोल भी कर सकते हैं, ज़्यादा कर सकते हैं, ब्राइट कम कर सकते हैं। इसमें क्या करना है पूरा दोस्तों A to Z इसमें दिया हुआ है दोस्तों। देखिए दोस्तों मैंने आप लोगों को ये अच्छी तरह से पढ़ के दिखा दिया कहाँ पे क्या है, आप लोग देख लीजिए। देख लीजिए क्विक स्टार्ट गाइड यहाँ पे लिखा है दोस्तों ये ब्रांड का। और दोस्तों चलिए हम आपको कीबोर्ड को ओपन करके भी दिखाते हैं। इसमें उसका कुछ फीचर लिखा है, कुछ फीचर इसमें अच्छी तरह से इसका लिखा है दोस्तों। यही है इसका कुछ स्पेशल लिखा है। देखिए इसमें क्या है, 104 की है, ABS प्लास्टिक है, 1.5 mm PVC केबल है, और क्या लिखा है सिल्वर मेम्बर से वाइट कलर है। इसमें ब्राइटिंग 3 लेवल है, मंथ की है, और कितना वेट है ये भी दिखा रहा है। पूरा A to Z इसमें मेंशन किया है दोस्तों इस कीबोर्ड पर। चलिए दोस्तों और अब हम आपको तो कीबोर्ड को अनबॉक्सिंग कर लिया है, आपको पैकेजिंग में क्या है वो भी दिखा दे दोस्तों। चलिए पूरा सा एक रेफर के अंदर कीबोर्ड अच्छी तरह से पैकिंग करके वो लोगों ने भेजा है दोस्तों। देखिए दोस्तों मैं देखिए इस कीबोर्ड को देखिए दोस्तों, देखिए कितना सुंदर प्यारा सा कीबोर्ड है। देखिए इसका की बहुत अच्छा है, जब इसको हम की दबाते हैं देखिए बहुत अच्छा है की, इसका की एकदम बहुत अच्छा है। देखिए एक केबल मिलेगा आपको, एक सुंदर सा केबल। देखिए केबल का क्वालिटी देखिए दोस्तों ऐसा है, एकदम ज़बरदस्त वाला केबल का क्वालिटी है दोस्तों। देखिए आप लोग देखोगे देख के दंग के रह जाओगे, इतना काबिल इसका केबल जो है दोस्तों बहुत अच्छा। दोस्तों ये वीडियो कैसे लगा, अगर ये वीडियो अच्छा ही लगे तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब करना और मेरा वीडियो को लाइक करना, और कमेंट बॉक्स में जा से प्यारा सा एक सुंदर से कमेंट कर देना दोस्तों। ये देखिए दोस्तों यही है दोस्तों
और कुछ नहीं है। एक कीबोर्ड देखिए, आपको अच्छी तरह से मैं जूम करके अच्छी तरह से दोस्तों आपको जूम करके मैंने पूरा कीबोर्ड आपको मैं दिखा रहा हूँ दोस्तों। देखिए दोस्तों कितना सुंदर कीबोर्ड है दोस्तों। देखिए दोस्तों, देखिए प्यारा सा कीबोर्ड है दोस्तों, एक चमचमाता हुआ कीबोर्ड है दोस्तों। चलो दोस्तों, हम इस कीबोर्ड को हम आपको जला के भी दिखाएंगे। इसका जो बैक लाइट है दोस्तों, जब हम लगाएंगे इसमें आपको जला कर भी दिखाएंगे। देखिए दोस्तों, हम आपको चलिए मेरे कंप्यूटर के से हम जला लगा आपको दिखाते हैं दोस्तों। कितना सुंदर से जल रहा है कि देखिए, इसका की बहुत अच्छा है। अब देखिए कितना चमचमाता कि प्यारा सा की दोस्तों जल रहा है। मैं ये कैमरा ओपन कर रहा, मैंने यहाँ पे जो लाइट है ना, वो लाइट को ऑफ करके भी आपको मैं दिखा रहा हूँ दोस्तों। देखिए तो मैंने लाइट को ऑफ कर दिया है। देखिए कितना सुंदर टपटपाता हुआ जलता हुआ दोस्तों। देखिए कीबोर्ड प्यारा से अच्छी तरह से जलता है। देखिए दोस्तों कितना अच्छी तरह से कीबोर्ड जल रहा है दोस्तों। देखिए कितनी अच्छी तरह से जल रहा है दोस्तों। यहाँ पे फंक्शन की है, इस की को आप दबाओगे, इस की को दबाओ, देखिए ऑटोमेटिक ऑफ हो जाएगा। इस की को दबाओगे ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। इस की जब दबाओगे ना, इस की को दबाओगे तो इस की को जब दबाओगे ऑफ होगा, इस की को दबाओगे तो ऑन होगा। इसमें पे चले आपको जो चाहिए आप ऑन कर सकते हैं, वो आप भी कर सकते हैं। आपका जो है वो आप कर सकते हैं। देखिए मैं दबा रहा हूँ और ऑन कर रहा हूँ दोस्तों। ये तो हो गया ये फीचर। और जब ये फीचर दोस्तों देखिए यहाँ पे लिखा है, एक देखिए प्लस और माइनस, जब एक की दबा होगा दोस्तों, देखिए की डाउन होगा। देखिए की डाउन होगा, ये इसका की डाउन होगा दोस्तों। देखिए की डाउन होगा दोस्तों। इसको दबाओगे आप होगा, देखिए कि आप होगा। देखिए ये दोस्तों इसको दबाना पड़ेगा। एक कंट्रोल फन है, इसी को दबा के इसको दबाना पड़ेगा, इसी को टैप के इसको दबाना पड़ेगा, तभी ये लाइट और ज़्यादा कम होगा। अब ये भी दबाते हैं। देखिए कितना सुंदर प्यारा सा चमचमाता हुआ कीबोर्ड है दोस्तों। अब देखिए दोस्तों, देखिए कितना चमचमाता हुआ कीबोर्ड, कितना सुंदर लाइट जल रहा है दोस्तों। देखिए दोस्तों, देखिए ऐसा कीबोर्ड मैं देखने के लिए इतना कोशिश किया है अमेजोन पे, इतना कोशिश किया यूट्यूब पे। एक कीबोर्ड लेने से पहले हम देखेंगे, रिव्यू देखेंगे, अनबॉक्सिंग देखेंगे। देखिए इस कीबोर्ड का कोई भी वीडियो नहीं है दोस्तों, इसलिए मैंने ये कीबोर्ड को ऑर्डर किया। ऑर्डर करने के बाद आप लोगों को मैं एक प्यारा सा वीडियो बना के देंगे दोस्तों। इसलिए दोस्तों ये कीबोर्ड को मैंने ऑर्डर किया दोस्तों। देखिए दोस्तों कितना सुंदर जलता है दोस्तों। इसमें एक ही लाइट है, ओनली व्हाइट जलेगा, इसमें कोई काला नहीं है, इसमें व्हाइट जलेगा। नॉर्मल कीबोर्ड बहुत अच्छा है। आप लोग का पीसी पे आप लगाओगे ना, कंप्यूटर में लगा कीबोर्ड में आप बैठोगे, देखने में इतना ज़्यादा सुंदर लगेगा दोस्तों। आप देखते रहना दोस्तों। ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा? अगर ये वीडियो आप लोगों को, ये मेरा टेच गाइड इंडिया चैनल को जरूर आप सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए और कमेंट बॉक्स में जाकर प्यारा सा एक सुंदर सा कमेंट कर दीजिए। आपको कमेंट पे ही आधार पे ही वीडियो आएगा। अब जो कमेंट करेगा उस कमेंट के आधार पे ही वीडियो आएगा। चलिए दोस्तों, बाय, थैंक यू।